दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं अच्छी हूँ, बहुत अच्छे होंगे आप लोग भी। आज मैं बताऊँगी, एक वीडियो बनाई हूँ कटहल का सब्जी का कोफ्ता कैसे बनता है, तो उस पर मैं बनाई वीडियो। तो आप लोग देखिएगा मेरे वीडियो को। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। एक और आप देख लीजिए, उसको बहुत अच्छा लगेगा देखने में आपको। मैं इसलिए बनाई कि मेरे हस्बैंड को खाने का मन कर रहा था, इसीलिए मुझे भी खाने का मन कर रहा था, इसलिए मैं बना दी वीडियो इसको भी। और मैं आज घर पे कटहल कोफ्ता का सब्ज़ी बनाई हूँ। ठीक है ना, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ। मेरे चैनल पसंद आया तो आपको लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो मिलती हूँ।